वेलकम टू आरपी एजुकेशन। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दरभंगा ज़िले में जिन लोगों ने कार्यपालक सहायक की जो एग्ज़ाम दिए थे और जिन लोगों का रिजल्ट निकल गए थे, तो उन लोगों को यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। तो फिर चलिए जान लेते हैं कहाँ सेंटर पर है और समय क्या है जो आप लोग जाके यहाँ पे एग्ज़ाम देंगे टाइपिंग टेस्ट का। चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पे होंगे, आपका एग्ज़ाम डेट कब है टाइपिंग के लिए, और फिर आपका समय क्या है जो आप लोग टाइपिंग टेस्ट के लिए बैठेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे 23/9/2018 को जिनका एग्ज़ाम है, उनका जो सेंटर है वेन्यू प्राइम कंप्यूटर न्यू मारवाड़ी कॉलेज मेन गेट भटिया सराय दरभंगा में है। ठीक है, अब कैसे पता करें किनका है, तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे 1 से लेके 150 जो सीरियल नंबर है उनका एग्ज़ाम जो है 10 बजे से लेके 11 बजे तक सुबह में होगी और उनका ग्रुप ए रहेगी। अब मैं आपको क्लियर करवा देता हूँ। नीचे ये आप लोग ये आपका सीरियल नंबर हुआ है, एक नंबर पे देख सकेंगे सीरियल नंबर 1 है, उसके बाद आपका रोल नंबर है। ठीक है, फिर आपका यहाँ पे आईडी नंबर आप लोग मिला लीजिएगा और फिर आपका नेम और फिर आपका फादर्स नेम। ठीक है, फिर आगे आप लोग पूरा मिला लीजिएगा कि आपका जो कास्ट किए दिए थे, उसके बाद आप फिजिकल हैंडीकैप है या नहीं, और यहाँ भी आपका एग्ज़ाम टाइपिंग के लिए एग्ज़ाम डेट दिया हुआ है, फिर आपका यहाँ पे टाइमिंग भी दिया हुआ है। ठीक है, और आप ग्रुप भी यहाँ पे दी हुई है, तो आप लोग समझ गए होंगे। दूसरा जो है 24/9/2018 को जो एग्ज़ाम होंगे सेम इसी एड्रेस में होंगे। 23 और 24 वाले को यहाँ पे सेम एड्रेस सेम कॉलेज मिल जाएंगे जहाँ पे आपका एग्ज़ाम होंगे। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे 25/9/2018 को एग्ज़ाम जो होने वाले हैं वो कौन सा सेंटर है। यहाँ पे देख पाएंगे वेन्यू AICT लक्ष्मी नगर JP चौक दरभंगा में होने वाले हैं, जिनका एग्ज़ाम 25/9/2018 को है। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, ये जो सारा सेंटर है आप लोग गूगल मैप पे सर्च कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा। दरभंगा में जाके जैसे सर्च करेंगे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, और आपको ये जो PDF आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया जा रहा है वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर मैं ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाके भी आप लोग डाउनलोड कर पाइएगा। अब मैं आप लोग को बताता हूँ दोस्तों, आपका एडमिट कार्ड और आपका आधार कार्ड, ठीक है, दोनों आपको ले जाना है टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है, अब मैं बता दूँ एडमिट कार्ड जो दोस्तों जो वहाँ पे सेंटर पे सर लोगों ने साइन किए थे वो वाला एडमिट कार्ड ले जाए और अपना ओरिजिनल वाला यहाँ पे आधार कार्ड ले। अब मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, अगर आप लोग को वीडियो यूज़फुल लगी तो फिर आप लोग लाइक कर सकते हैं, और फिर बस इतना ही। तो फिर दोस्तों मिलते हैं और एक वीडियो में इसी तरह, तब तक के लिए बाय।